لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا أعني سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ثم لعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين قال أبا الأحرار سيد الشهداء إمامنا الحسين عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى محمد هو أخي وثقتي ومعتمدي صلوات بجتمع توفیقات میں اپنے اضافے کے لیے روح پاک و طاہر و معجزہ حضرت مسلم ابن عقیل کے لیے انداز گفتگو خاص طور پہ مجلس کا یہ ہوتا ہے کہ کلام خدا سے کلام پاک سے جو ہے وہ مجلس کا آغاز ہوتا ہے لیکن کربلا کے بعد خدائی مزاج جگہ کہیں نظر آیا تو حسین کے سفیروں میں حسین کے کس طرح سے میں حضرت مسلم ابن عقیل کے حوالے سے جو مجلس منعقد کی گئی ہے اس میں کہاں سے میں شروع کروں کس سلسلے سے گفتگو کروں کیا میں بات کروں حسین کے اس بھائی کے لیے جو بقول مرحوم علامہ طالب علیہ صاحب کے یہ عباس کے برابر جو اگر کوئی حسین بھائی تھا یہ مسلم بھائی تھا اگر عباس جیسا حسین کا کوئی بھائی تھا تو یہ مسلم بھائی تھا جو مولا کائنات کا داماد بھی ہے بی بی رقیہ کے شوہر ہیں میں ایک بات کہوں اور یہاں سے اپنی بات کا آغاز کروں مجھے اس بات کی تہہ دل سے خوشی ہے کہ آج یہاں پہ مجلس میں یہ بچے بھی بیٹھے ہیں موجود ہوں خدا ان کے والدین سلامت رکھے ان والدین کو جو اپنے بچوں کو یہاں مجلس میں لے کے آئے ہیں کیونکہ کربلا میں مسلم کے 7 بچے شہید ہوئے تھے 7 بچے مسلم کے کربلا کے میدان کربلا میں شہید ہوئے تھے میری عادت نہیں اور نہ ہی بدلے گی کہ غیر معصوم کے علاوہ ممبر سے کسی کی بات کرنا نامناسب ہے نازل دے دیے ممبر کے لیے ہے نہیں وہ بات ممبر سے بات ہو تو کم از کم رکی ہو باقی اس سے اوپر کیونکہ مطلب ایسا ہے لیکن کچھ افراد ایسے ہیں کہ جن کی معرفت کہ جن کی مودت جن کا علم جن کا تقویٰ اہل بیت کی خاص عطا ان تک ہوتی ہے تو اندازہ ہوتا ہے کہ اگر ان کی بات کی جائے تو اس میں فضیلت محمد و آل محمد ہے ایک ایسی شخصیت ہیں آیت اللہ حسن اسماعیلی صاحب کی جن کا 1955 میں انتقال ہو گیا پاکستان سے شخص ان سے ملنے گیا زیارت پہ اچھا یہ ان کی کافی
करामात कहते हैं बारह अहले बैत से मुत्तसिल मुंसलिक थे, तो काफ़ी इनको अता थी सादात की। तो वो शख्स कह रहा है अच्छा इनके जवान बेटे को भी ज़िबा कर दिया गया था लेकिन उन्होंने फिर उसे कातिल को माफ़ कर दिया था, बारह जो तारीख पढ़ना चाहें वो देखें इसके अंदर। तो शख्स ने शिकायत की कि सैयद मेरे यहाँ जो औलाद होती है वो जिंदा नहीं आती, वो दुनिया में आती है फिर कुछ अर्से के बाद दुनिया चली आती है, आप अगर कुछ बताएं। तो मैंने कहा जब तुम्हारी अब औलाद होना तो इसका नाम मुस्लिम रखना, क्योंकि मुस्लिम ने अपना सब कुछ करबला में उठा दिया था। तो ये वो मुस्लिम तमहीद के तौर पे एक बात कही जाए, आज का दिन यौमे अराफा है और तकरीबन अभी भी कुछ हजार इस दिन के बाकी हैं। रोज़े अराफा क्या है? जहाँ हज के तमाम अमाल हैं, अरकान हैं, अहकाम हैं, आप हज पे जाएं, अहराम में मुहर्रम हो, अराफात पे जाइए, रमी जमरात हो, तमाम उसके मनासिक हैं। रोज़े अराफा वो दिन है कि जो मारूफ इसलिए है कि लोग आके उस दिन अपने गुनाहों का एतराफ़ करें और खुदा अपने ऊपर वाजिब इस बात को समझता है कि आज आपको बख्श दे, आज वो दिन है। ठीक है, हदीस मनकूल है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जब उन्होंने देखा कि हाजी बहुत सारे हैं तो खास की तरफ निगाह की और कहा कि मुबारक हो तुमको वो दिन कि आज अल्लाह ने तुम्हें बख्श दिया, तुमने बख्शिश की तलब की, आज अल्लाह ने तुम्हें बख्श दिया, आज वो दिन है। तो किसी ने पूछा रसूलल्लाह से कि कौन ऐसा है कि जिसका गुनाह सबसे ज़्यादा हो आज के दिन, अरफा के दिन अब सूरज गुरूब हो रहा है, यही कोई लहजा है, आप हमें वो शख्स बताइए कि जिसका गुनाह सबसे बड़ा है। तो रिसालत माँ फरमाते हैं, लिसाने वही फरमाती है कि जो शख्स अरफे के दिन से निकले और उसने अल्लाह से माफ़ी मांगी हो लेकिन उसके दिल में यह ख्याल हो कि शायद अल्लाह ने मुझे माफ ना किया हो, सबसे बड़ा गुनहगार वो है। ये वो सबसे बड़ा गुनहगार वो दिन, ये वो दिन है कि जब इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम देखते हैं कि एक मांगने वाला साहिल जो है वो लोगों से आज तलब कर रहा है, मांग रहा है, तो माम कहते हैं कि आज तो वो दिन है कि माओ के पेट में बच्चे भी अगर खुदा से मांगे तो उन तक पहुंचेगा बिल मुबाशर। आज सिर्फ हक ताला से मांगो, आज सिर्फ अल्लाह की जात से मांगो। अच्छा, या तो हम जाते अल्लाह से खुद मुबाशरतन मांगे या वैसे मांगेंगे हुसैन के असहाब ने हुसैन के साथ बैठ के अल्लाह से मांगा। हुसैन का सहाबी और क्या चाहेगा कि नहीं जब तक इनके साथ रहे बस ये चाहिए, यही साथ चाहिए आखिर तक, बस यही साथ चाहिए आखिर तक। आज के दिन के लिए बहुत सारे आमाल हैं, इस्तिग़फ़ार की तस्बीह है, आदमी अपना एतराफ करे, संतुष्ट इंसान अपने आप को बेहतर समझता है। लेकिन एक दुआ है मंसूब मौलाए सैयदुश्शुहदा से, इसको दुआ अरफा कहा जाता है, नहीं पढ़ी तो सुन लें, नहीं सुनी तो कहीं उसको खुलासा पढ़ लें, लेकिन इसको एक अंदाज में इस तरह से कहूँ कि आप इसको समझें। अब अरफा है और अब 10 मुहर्रम आने वाली है, कुछ दिनों के बाद कुछ ये याद रह गए, ये हुसैन अपना मैनिफेस्टो डिक्लेयर कर रहे हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह। हुसैन कौन, हुसैन का खुदा कौन, हुसैन का खुदा कैसा, उसका ये आप हुसैन कैसा, समझे? दुआ अरफा क्या है? मैनिफेस्टो है, डिक्लेरेशन है कि अब जब ये हुसैन मैदान करबला में जा रहे हैं तो इसको खबरदार जंग मत कहना। हमारे उस्ताद एक बात कहते हैं, इसको आप समझिएगा और कोई सवाल हो तो जरूर पूछिएगा, कहेंगे हुसैन की इस हरकत मूवमेंट को आप कयाम भी ना कहें, कयाम हुसैनी। क्यों कयाम हुसैनी? कहते फिर लोग इसको टकराते हैं हसन के सुलह से, मौला हसन के सुलह से, कि हसन उज़ल की वो भाई ऐसा था अलायाद बिल्ला, जो ये समझते हैं इस तरह से, इस भाई को समझ में नहीं आई बात, उसने कयाम किया। जो कयाम का लफ्ज यूज करते हैं तो ये एक तजाद नजर आता है। कहते हैं हुसैन तो अपनी बात पे जमे हुए थे, कयाम तो उन्होंने किया था।
खारिजी अपनी हद से गुजरने वाले वो थे। हुसैन तो पहले भी हक पे थे, हुसैन अब भी हक पे हैं, हुसैन अब हक पे रहेंगे। क्या बात है हजरत, एक फलसफे का कायदा बहुत सिंपल सा है, उसी क्रम में बच्चों को समझाऊं। जो चीज इस्तराब में होती है ना, तब्दीली उसमें आती है। जो साकिन होता है वो जैसा है वैसे मुतहर्रिक वो हो जो बदल रहा हो, जो कभी ना बदले वो हुसैन इब्न अली। जिस तरह अल्लाह ने पहले दिन हुसैन को बनाया, आखिर दिन तक हुसैन बस आजादे वो इमाम गुलाम का दे। बहुत सारी चीजें हमारे बातों में समझ में ना आए, हमारे समझने की है नहीं, वो उनके समझने की है, हमें बतानी की है कि क्या करना है। हम कहते हैं जैसे मौला कहें वैसा हम करेंगे। दुआ अल्फा की एक बात जो मैंने आपको एक और खूबसूरत अंदाज से समझाना कोशिश में समझाने की वो ये है कि कभी आप सोचें कि दुआ की अहमियत क्या है, अंदाज गुफ्तगू कैसा होना चाहिए, खुदा से नजबा करें, खुदा से गुफ्तगू करें, खुदा से हम कलाम हों, अपने आप होने का एतराज़ करें, उसके माबूद होने का बयान करें। सिंपल सी एक्सरसाइज है, घर जाके आप एक कागज़ पे जो आपके दिल में दुआ आए वो लिखते। आपने कहा कि भाई आज मैं अपनी एक दुआ लिख रहा हूँ, मैं इस अंदाज में अपने खुदा से बात करूँ अपने अल्फाज में, उसमें कुछ आवाज़ नहीं, एक्सरसाइज। आपने अपने अल्फाज में बैठी दुआ लिखी कि मैं अपने खुदा से इस तरह से हम कलाम आप बेहतरीन दुआ तैयार करने एक दिन, दस दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता, फिर इसका मुकायसा करें आप हुसैन की दुआ से कि मैं किस तरह अपने रब से बात कर रहा हूँ और सैयदुश्शुहदा अपने रब से किस तरह बात कर रही है। ये बराबर हो नहीं सकती क्योंकि हुसैन हुसैन है, आप और आप। इसमें फैलेसी और इम्पॉसिबिलिटी जिसको कहें वो ये है कि हमने खुदा को पहचाना है, हम हैं क्रिएशन, वो है क्रिएटर, हम मालूल हैं, वो है इल्लत। हमने और मालूल को देखा और कहा क्योंकि ये इफेक्ट है, इसका एक कॉज होना चाहिए। भाई मैंने ये सूरज देखा, फिर मैंने इसको स्टडी किया, फिर मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि ये सूरज खुद तो नहीं बना, इसका बनाने वाला कोई है। मैंने रिएक्शन को देखा, एक्शन को अंडरस्टैंड किया, फिर एक्टर को समझने की कोशिश की, बच्चों को समझा रहा हूँ ना, ये हमारा चेन ऑफ थॉट है, कॉज एंड रिएक्शन। अब मैं इसको इस अंदाज में कहूंगा कि आप इसको समझें कि लताफत लफ्जी है, कष्ट वो नहीं है। मजबूरी से ये तो शुहदा की ये है कि हुसैन ने अल्लाह को तब पहचाना न जब चांद था न सूरज कुछ भी नहीं था, कुछ ना होता, मोहम्मद आप न होते, आपके अहले बैत ना। अब हुसैन अल्लाह को अल्लाह से सीख रहे हैं। कोई मीडियम नहीं है यहाँ पे, ये हमारे क्या बात है। हम और आपने उस्ताद से सीखा, उस्ताद ने अपने उस्ताद से सीखा, उसने उस्ताद से सीखा, उसने अपने पापा से सीखा, उसने इमाम से सीखा। यहाँ अल्लाह सिखाने वाला हुसैन, सीखने वाले अल्लाह, देने वाला हुसैन, सलाम बेशक हम वाला। हजरत एक बात कहूँ, हम उस पैराडाइम में एग्जिस्ट करते ही नहीं जिस पैराडाइम में हमने बराबरी मुहाले अखली है सरकार। इस बात का तस्लीम करें, क्या तस्लीम हो रही है दुआ अल्फा की, क्या बात है। ना हम इस तरह से दुनिया को देख सकते हैं ना दुनिया को देखते हैं। हमने सीखा मालूल से, जो बना उससे हम बनाने वाले तक पहुंचे। अभी जब कुछ बना नहीं है, बनाने वाला है और मोहम्मद है वाले। हम कायनात में जिस जिस चीज को देखेंगे, कभी रिश्तों को देखें, कभी रिश्तेदार को देखें, कभी मखलूक को देखें, कभी किसी चीज को, कोई एक फिनोमेना हो, कोई एक आइडिया हो, कुछ भी हो, तो जो हमारा महदूद जहन है उस महदूद जहन के अंदर रह के इसको देखेंगे।
हमारे माइंड सेट है ना, ये फ्रेमवर्क है, हम इसमें महदूद है अल्लाह के मामूल के, उसमें हुसैन इससे मावरा है, क्योंकि खालिक अल्लाह यजल की निगाह हुसैन पर है, हुसैन आपके रख में देख रहा है। एक वक्त ऐसा आया है कि अल्लाह ने ये फैसला किया हुसैन अब आप जमीन पे जाइए, हुसैन जमीन पे आते हैं, अब वही निगाह जो है अजली निगाह जिसको देख रहे थे, अब वो निगाह जब इंसानों पे दौड़ी, अब हुसैन ने कहा, अब समझ रहे हैं कि मारिफत मौला किस नहज पे है और हम चीजों को किस तरह समझते हैं। देखिए मस्जिद का आगाज बच्चों के लिए इस तरह हो सकता था, मुस्लिम अपने अकील कौन है, अकील के बेटे हैं, अकील कौन है, रुकैया के शोहर हैं, उसने अपने अकील, अली इब्ने अबी तालिब के भतीजे हैं, खानदान अबी तालिब, सब कुछ किस तरह से आगाज हो सकता था, क्योंकि इस तरह हम नाराज समझते हैं। अब जिसने निगाह अजली से मारिफत हक तालुक हासिल किया है, वो जमीन पे आए और फिर देखिए इसको क्या है, ये मेरा भाई, ये मेरा सिका, ये वो है कि जिसपे हुसैन एतमाद करता है। ये अंदाज मुख्तलिफ है, उनके घर के बच्चे और होते हैं, हमारे और हमें खुशी इस बात, पैराडाइम मुख्तलिफ है, वर्ल्ड व्यू मुख्तलिफ है, जिस तरह से आप दुनिया को देखते हैं वो अंदाज ही मुख्तलिफ है कि हम दुनिया को किस तरह देखते हैं और सरकार अहले बैत किस तरह दुनिया को देखते हैं। जब वो किसी चीज़ की तारीफ करते हैं तो वो किस तरह से तारीफ करते हैं, हम जब किसी चीज़ की तारीफ करते हैं तो हम किस तरह से करते हैं। एक सवाल भेजें, ये तारुफ सरकार मुस्लिम ने अकील का जो बेहतरीन अंदाज में मैं इसलिए कर सका हूँ क्योंकि मेरे मौला ने इस तरह से तारुफ कराया है, अब्बास का वो भाई जो बिल्कुल अब्बास जैसा है। इसमें इमाम अली अलैहिस्सलाम ने सफीन में मेमने का सेक्शन दिया था और कहा था कि आप इसको इसकी सलारी करें, अपनी बेटी दी उनसे औलादें दी। लिखने वालों ने कई चीजें लिखी, उनका काम लिखना है, यहाँ से आता है वो उसी तरह से लिखते हैं, लिखे जाते हैं, लेकिन हमें तो जो मोहम्मद वाले मोहम्मद बताएंगे हम उसी तरह से इसको तोला करेंगे। ये सरकार है मुस्लिम ने अकील, सूरह तौबा के अंदर एक आयत के अंदर अल्लाह सुब्हान तआला इरशाद फरमाता है, कहते कुछ ऐसे अफराद हैं जो अपनी जानें बेचकर हमारी जन्नत खरीद लेते हैं, इनका जिक्र हमने तौरात में भी किया है, इंजील में भी किया है, कुरान में भी किया, हम इनसे राजी नहीं हमसे। फिर वो शब हिजरत की रात की आयत, उसमें भी एक अजीब अंदाज है कि हम अल्लाह लोगों की जान खरीद लेता है और अपनी रजा उनको दे देता है, जिनको अब यहाँ पे आप ये देखेंगे कि खरीदने वाला कौन है और खरीदा किससे जा रहा है। जहाँ मोमिनीन की बात आती है तो अल्लाह कहते हैं हमने इनसे इनकी जानों को खरीदा और इनको जन्नत दे दी। जहाँ अमीर मोमिनीन की बात आती है अल्लाह कहते हैं हमने इसकी जान को खरीदा अपनी रजा। भाई एक दफा होता है कि खरीदने जो बेच रहा होता है, जो खरीदने वाला, अल्लाह खरीदने वाली जात है, जब मामला करती है तो तरफ मामला को देखती है, अहमियत को पहचानती है, फिर बताती है कि जितने मोमिनीन हैं हम उनसे खरीदेंगे जन्नत, और जब अमीरुल मोमिनीन बेचने पर आए हम खरीदेंगे तो अपनी मर्जी देंगे। खुदा आपकी समातों को सलामत रखे, आपकी इस मारिफत में इजाफा हो, ये आज़ादारी, ये खमकारी, ये मातमदारी, ये नमाज गुजारी और रोज़ेदारी इंशाअल्लाह आपकी नस्लों में ता कयाम कयामत जारी। ये सलावात भेजते हैं मोहम्मद जिस तरह से आप तो बाईस नहीं होते, ये तो उनकी सरकार को गुस्सा होता है, जिस तरह से यहाँ पे आपकी वजह से जिक्र सरकार मुस्लिम जिंदा है,
खुदा आपके जिक्र को आपकी औलाद के सदके जिंदा रखे तक आया हूँ। ऐसी आपको औलाद अता हो जो बामारिफत हो, इस जिक्र से मुतसिल हो, जाकिर से मुतसिल हो, जिनका जिक्र है उनसे मुंसलिक हो, मुतसिल रहे। सवाल भेजता हूँ मैं। हजरत अकील सामने तशरीफ फरमा है, रिसालत माँ इस तरफ बैठे हुए हैं, तो पूछा गया कि आपको ये अकील पसंद है? उन्होंने कहा मुझे अकील दो हवालों से पसंद है। सुना आपने? नहीं सुना होगा, 1400 साल से हम यही सुन रहे हैं और बस यही सुनना चाहते हैं। दुनिया के पास कुछ और सुनाने के लिए हो तो किसी और को सुनाए, हमें इस घर की कहानियां सुनाओ, हमें ये पसंद है। अकील बहुत पसंद है, दो वजूहात की वजह से पसंद है। सरकार ईमान अबू तालिब पे आप इसलिए पढ़ें, रसूल का ये जुमला काफी है क्योंकि ये अबू तालिब पे। क्या बात है, अकील इसलिए पसंद है क्योंकि अबू तालिब को पसंद है। हजरत में जो मेजर लाइफ इंसिडेंट्स हैं इस्लाम से जो मुतालिक हैं, दो चीजों में खुलासा करता हूँ। एक हज जो सुन्नत इब्राहिमी है, इब्राहिम ने बनाया इस्माइल के साथ, हाजरा जो है सफा और मरवा के बीच में उन्होंने सही की, वो हज का हिस्सा, रमीय जमरात हुई, वो हज का हिस्सा बना, जो सुन्नत इब्राहिम थी वो हज बन गई, जो अबू तालिब का घराना था वो करबला बन गया। सिर्फ अबू तालिब के पोते और नवासे और उनके चाहने वाले ही करबला। कुछ और है करबला में अबू तालिब के अलावा कोई और नजर आते हैं आपको? कोई नहीं, सिर्फ अबू तालिब। सलामुल्लाह अलैहि सलावत भेजता हूं मैं। अब सुन रहे हैं रसूल कह रहे हैं कि मुझे इससे मोहब्बत इसलिए है क्योंकि अबू तालिब को इससे मोहब्बत है। और जो दूसरी दलील दी है, खुदा आपके आसमो सलामत रखे, मैं भी मसाइल के दर्ज पे नहीं जाना चाह रहा, मुझे आगे और बात करनी है, लेकिन क्योंकि ये बात आ गई है तो उस तरह से करूँ। कहा कि ये मेरे हुसैन के लिए कत्ल होगा। कौन? इसका बेटा, अकील का बेटा मुस्लिम, मेरे हुसैन के लिए कत्ल होगा और उसके कत्ल में दो काम होंगे, ये रसूल की हदीस है। नेक लोग उसके कत्ल पे रोना मनाएंगे, नेक लोग उससे कत्ल पे रोएंगे। हुजूर सनद लेके आए हो आपकी नेकी के लिए, अल्लाह से रिसालत मां बाप की नेकी की सनद दे रहे हैं कि नेक लोग इसके मरने पे रोएंगे और अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते दुरूद भेजेंगे। मैं नहीं रख रहा, बात में नहीं कहेगा कि जाकिर ने, मौलवी ने रखा, मैं सिर्फ बता रहा हूँ रसूल ने कहा ये फरिश्तों का दुरूद, ये तुम्हारे आंसू। मैं नहीं कह रहा, रसूल कह रहे हैं ये फरिश्तों के दुरूद, ये तुम्हारे आंसू। सलाम अलैकुम मोहम्मद वाले। ये लिसान वही कह रही है, ये अल्लाह की लिसान कह रही है। ये तारुफ हो रहा है मुस्लिम अपने अकील का कि वो बेटा अल्लाह की मर्जी को खरीदा। अच्छा, दो सफीर हैं और मैं दोनों की तरफ इशारा करना चाहूंगा, एक सफीर जो वाकई करबला से पहले और एक वो सफीर जो वाकई करबला के बाद है। लेकिन जो सेकंड वाले हैं उनके लिए मैं लफ्ज इस्तेमाल करूंगा रिसालत का और उसकी वजह है मैं अच्छा ये मरहला ऐसा, मैं चाहूंगा कि आप थोड़ा सा मुझे तवज्जो के साथ साथ दें इस बात को समझ। जो रिसालत है, जो प्रॉफिटहुड है, जो मैसेंजर है, जो मैसेज है, इसका काम क्या है? एक अर्श पे अल्लाह है और यहाँ फर्श पे मोहम्मद हैं हमारे राग भी जब आए। इस अल्लाह को अर्श पे उतार कर आप तक पहुंचाना है, ये काम मोहम्मद का है, ये है रिसालत। जो अल्लाह अर्श पे है
उसको इस तरह से उतारना है कि आपके दिलों में वो सरायत कर जाए। रसूल ने ये काम किया, उनके साथ ही उनके साथ मलाइका-ए-कायनात की भी ज़ाहरा रसाल, ये है रिसालत। लेकिन तारीख में एक दफ़ा ऐसी करवट आई, हालात कुछ इस तरह से बदले कि दुश्मन ने, मलून ने, कातिल ने, अदू ने ये चाहा कि इसको हम करबला की मिट्टी में मिला दें, ख़त्म कर दें, इस कस्से को ही ख़त्म कर दें। जो एक रिसालत थी, जो अल्लाह ने रिसालत दी है अर्श से माबूद को, जो फर्श पे मखलूक है इन तक पहुँचाना, इसको हम करबला में नाबूद कर दें। किस एक्सटेंड तक? किसी कत्ल नहीं करेंगे, गारत करेंगे, हद ये है कि घोड़े भी दौड़ा देंगे, कोई नामो निशान ना रहे। हुआ कोशिश हुई, एक रसूल फिर करबला से निकली बैनुल कुदरा। सफीरों की बात हो रही तो दोनों सफीरों की बात हो, जो करबला से पहले का सफीर है, जो करबला के बाद का सफीर है। इस मुर्दा रिसालत को जिसपे बनू उमैया ने पानी फेर दिया था, अब इस्लाम लिपट चुका है, सिमट चुका है, खत्म हो चुका है। ज़ैनब ने कहा नहीं, मेरे भाई की कुर्बानी ऐसे नहीं जाएगी, इसी रिसालत को ज़ैनब जिंदा करेगी। अब समझे क्यों रिसाले शहीद बीवी ज़ैनब सलाम अलैहा को रिसाले करबला कहते हैं, क्यों रसूल के लफ्ज़ आ जाते हैं बीवी ज़ैनब सलाम के लिए, जिसको खत्म कर दिया था करबला में। इनका जब तक ज़ैनब जिंदा है, जिंदा है तब तक मेरे भाई का जिक्र हुआ है, आज तक हम तक, आप तक जो पहुंचा है, ये जो सफीर सानी है, सानी ज़हरा जो है, ये इनकी कोशिश थी। वो अल्लाह जो अर्श से उतरा करबला में इसके चराग को बुझाने की कोशिश की, आज मेरे पास और आपके पास और हमारे पास घरों में, दिलों में जो ये चराग जल रहा है, ये दूसरा सफीर इमाम हुसैन अलैहि सलाम कम वक्त में होता, 1400 साल है, कितनी जोर से तबलीग हुई होगी, किस अंदाज से सानिये ज़हरा ने तबलीग की थी कि 1400 साल के बाद भी हम यहाँ एक एक कतरा आंसू अगर बहाते हैं तो ये सैलानी शहजादे की देन है और दुआ है। वशनुदिये मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंदतर सलावात। मुश्किल मरहला ये है जिस पोजीशन में मैं बैठा हूँ कि मैं इनके फजाइल बयान करूँ तो उसमें मुसीबत, मसाइल बयान करूँ तो फजाइल का अंबार वहां पे मौजूद, करबला का मैदान बताऊं तो फजीलत भी है और मुसीबत भी है, किस अंदाज से आदमी बयान करे। लेकिन इस बात को मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि निगाह ज़ैनबी क्या है, और दूसरे का तो नाम ही रखना कोई जरूरी नहीं है, नाम है तो बस ये नाम है, निगाह ज़ैनबी क्या है। उसने अपनी बादशाहत की मस्ती में, अपने इख्तदार के नशे में, अरब का वो जाहिल प्रिंस आपको कह लें शहजादा, अपने तख्त पर बैठा हुआ है, उसने कहा आज अली की औलाद को हमने संजू किया है, आज हम इनको अपनी बातों से एम्बेरस करेंगे, इनको हम समझाएंगे कि हम कौन हैं, वो कौन है। तो शहजादी से पूछा कि जो हमने आपके खानदान के साथ किया आपको कैसा लगा? कोई भी लफ्ज कहती तो उसके जो उसका मिजाज है, उसकी मिजाज को, माइंडसेट को समझें। कोई सोचे खातून खड़ी हुई हैं, अब रोएंगी, अब भाई की, भाई जिंदा ये बेटा रह गया है, इसको बख्श दो, तो इसी माइंडसेट से ना, इसको थोड़ी पता कि आलिम है गैर मुअल्लिम है। ये इनकी बात कर रहे हैं, जिस तरह हुसैन ने अपने रब से अपने रब को सीखा है, ज़ैनब को आलिम है गैर मुअल्लिम क्यों कहते हैं? वो ऐसी आलिम है जिसको सिखाने वाला कोई नहीं है। अब जब यजीद ने पूछा कि बताओ करबला कैसी लगी, तो कहती है मां रमी वमा रही तो इल्ला जमी, और सूरत के नाम पूछ लेते हैं, खूबसूरती के अलावा कुछ भी देखा नहीं। मेरा भाई भी राजी, मेरे भाई का रब भी राजी, मेरा बाबा भी राजी, मेरा नाना भी राजी, तू हमारा क्या बिगाड़ सकता है भाई? कौन मकान हमारे
ये रवायत आपने यकीनन सुनी होगी कि जब मौला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को पाबंद रसन और बेड़ी किया तो वो ठटे लगाते थे, कह कहे लगाते थे कि देखो तुम लोग ने खुरूज किया, ये तुम्हारा अंजाम, हमने तुम्हें कैद कर लिया। सरकार रिवायत सुनने हैं, इमाम इशारा करते हैं जंजीर सभी दी जाती है, फिर इशारा करते हैं जंजीर वापस हाथ में आ जाती है। इमाम इशारा करते हैं जंजीर गिर जाती है, फिर इशारा करते हैं जंजीर वापस हाथ में आती है। कहते हैं हम जमाने ये पाबंद नहीं, जमाना हमारा, हमने चाहा है कि अपनी रब की इबादत इस अंदाज में करें, खत्म हो गया। हमने चाहा है कि हम अपने रब की इबादत इस अंदाज में करें, इसमें तुम्हारे कोई रोल नहीं है, तुम किसी गलती में नहीं आते, हमारी मर्जी, हमारे रब ने चाहा, हमने कबूल किया, तुम तमाशाई भी होते तो किसी गिनती में आते। सलवात है मोहम्मद वाले, हमारी मर्जी हमारे अख्तियार। लोग समझ नहीं पा रहे अस्हाबे सैयद शुहाद, आपने मस्जिद सुनी बचपन से, खुदा आपको सुनाते रहे इस जिक्र से, आपको जिला मिलती रहे, शिफा मिलती रहे, करबला की ज्यारत आपको नसीब हो। कभी किसी से आपने सुना कि इमाम ने उससे कहा हो कि चले जाओ, तो उसने कहा नहीं सरकार, आपका साथ देना वाजिब है, क्योंकि अल्लाह ने वाजिब इसलिए मैं बता रहा हूं, हुसैन जब तक आप हैं तब तक हम यहाँ हैं, हम कहीं नहीं जा रहे, कहीं वजूद का क्या बात है, वो जो हुसैन के साथ थे समझते थे, वो जो हुसैन के साथ थे इस बात को जानते थे, शरीयत इनकी, ये शरीयत के पाबंद नहीं, शरीयत इनकी पाबंद। अहले बैत शरीयत के पाबंद नहीं है, शरीयत अहले बैत के पाबंद, यही तौहीद है, यही ला इलाहा इल्लल्लाह है, यही कलमा है, इसी मकतब में मिलती है, कहीं और नजर आए तो मुझे मत बताइएगा, क्योंकि उसका कोई असल और एहसास नहीं। सवाल ये मकतब है, ये अंदाज है, ये नहज है, ये फिक्र है, इस घराने के अफराद हैं और हमें इस घराने से मोहब्बत है, साफ बात है, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, जिसको कहते हैं अनअपोलोजेटिकली मैं कह रहा हूँ, हम गुलाम लोग हैं, वो आका लोग हैं, वो जैसा कहेंगे हम ऐसा करते रहेंगे, हमसे किसी और चीज की तीर चीज ख्वाहिश तमन्ना आप कुछ रखिए ही नहीं। आप हमसे उचित नहीं, हमसे आपसे ही तवक्को नहीं थी, लेकिन सरकार आप हमसे कोई तवक्को नहीं रखे, हम सिर्फ अपने रिवायत से तवक्को रखते हैं, वो जिस तरह से कहते हैं हम उनके साथ होते हैं, बस हम अपना मोटो डिक्लेयर कर रहे हैं कि जहां सैयद जाएगा हम सादात के साथ साथ जाएंगे, बस क्या बात है, ये तरीका है, ये अंदाज़। ये कहां नजर आया, हानी इब्न उलवा के घर पे हजरत मुस्लिम मौजूद है, मलूम घर आता है, एक मौका इस तरह से फराम होता है कि अगर हजरत मुस्लिम इस वक्त हमला करें तो किस्सा तमाम है, अगर हजरत मुस्लिम हमला करें, वो मख्फी है इस वक्त, अपने आप को जाहिर नहीं किया उन्होंने, जालिम मजलूम मलूम सामने बैठा हुआ है, अगर मैं हमला करूं तो अब किस्सा तमाम है। अब हानी भी इशारे कर रहे हैं कि मुस्लिम हमला करो, खत्म करो किस्सा, हमला करो खत्म करो, चला गया उठ के, हानि कह रही क्यों, कहने हमारे घर की तरबियत, हमारे घर की तरबियत मुख्तलिफ है, हम धोखा नहीं देते, हमारे मैं अंदाज हमारे फोन की मजबूरी है,
आप ज्यादा आशूरा पढ़ेंगे, आप गौर कीजिएगा, खुदा आपको उसके लफ्ज़ लफ्ज़ की मारिफत दे, वो ज़ियारत आपके खून में सरायत करे, जिस तरह आपका रूह आपके खमीर में मौजूद है वो ज़ियारत आपकी नस्लों में दौड़े इलाही आमीन। दो बातें हैं, हम और वो। कहते हैं मौला आपकी वालदा ताहिरा, आपके बाप तैयब व ताहिर, पाक रहम पाक, जो पूरा एक सिलसिला बनाया गया, ब्लड लाइन्स की बात है, ये तहारत की लड़ी और वो नजासत खबासत, आप उसको कुछ भी कह लें, जो भी तहारत मुकाबले है। ज़ियारत आशूरा को मुस्लिम ने दिखाया कि अगर मैं इसको कत्ल कर देता तो फिर तहारत में और नजासत में फर्क क्या होता। तहारत का तकाजा ही है कि धोखा ना दे, तहारत का अंदाज ही है कि धोखा ना दे। हम धोखा अल्फाज समझते, हम खानवादे अहले बैत धोखा नहीं देते। दुश्मन है सामने, पूरी सरकार करबला खत्म हो सकती है, जो कहते हैं ना पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर चेंज हो सकता है, तारीख बदल सकती है, एक प्रिंसिपल पे आके बात रुक गई कि हम अली के घर वाले धोखा नहीं देते, हम नहीं दे सकते, घर के बच्चे बच्चे को ही तरबियत है, ठीक है धोखा नहीं देते। अपनी बात को मुख्तसर करूं क्योंकि वक्त काफी हो गया है, लेकिन अब उसने मुझे बताया ना कि हम कौन है वो कौन है, इस बात को अपने जहन में रखिएगा, ये मैं बाद में इस्तेमाल करूंगा। किस्सा आपके सामने है कि आए काफी लोग, 1/3 लोग, 60,000 पॉपुलेशन तकरीबन कुफे की, उसमें 1/3 लोग आए, उन्होंने मुस्लिम की बैत की, काफी लोगों ने साथ दिया, लेकिन मगरिब इशा की नमाज तक 10-12 लोग रह गए। कुफे की गलियों में अबू तालिब का ये शेर अब अकेला है, कुफे की गलियों में जहाँ इतने सारे मुसलमान हैं वहाँ ये मुस्लिम अकेला है, जब देखते हैं कि नमाज तोड़ तोड़ के लोग जा रहे हैं तो कहते हैं या अशबह रिजाल, या अशबह रिजाल, कैसे इंसान नुमा लोग हो तो, इंसान नुमा हो तो लोग इंसान नहीं हो, कहाँ जाते हैं जैसे मुस्लिम गली को चुन घूम रहे हैं, इस खातून को मैं नाम लूंगा तौआ, तौआ के घर के सामने हजरत मुस्लिम दीवार से टेक लगा के बैठ जाते हैं, तौआ के घर के सामने, क्या कहा, या अशबह रिजाल, मर्दों की तरह दिखने वाले, तुम्हें शबाहत है मर्दांगी भी मर्दांगी नहीं है, या अशबह रिजाल। तौआ ने दरवाजा खोला, जो मैंने शुरू में बात की थी उसको भी जहन रखिएगा, तौआ ने दरवाजा खोल दिया, कहा तौआ ने कि सुनिए मैं घर पे अकेली हूँ, आप ना महरम हैं, मेरा दरवाजा छोड़ दीजिए, मुझ पर तोहमत लगेगी। भाई रात का वक्त है, कूफे का शहर है, ये खातून घर पे अकेली हैं, एक ना महरम पर दरवाजे बैठा है, उनने कहा कि सुनिए आप दरवाज़ा छोड़ दीजिए, मैं घर पे अकेली हूँ, आप ना महरम हैं, तोहमत का खदशा है। अब वो नहीं जा रहे, मुस्लिम अपनी जगह से नहीं थे, तो कहा तुम कौन हो, मुसाफिर हो, तारुफ पता क्या कराया मुस्लिम ने, कहा मदीने में घर है, मदीने में घर है, उस घर में कुछ अफराद रहते हैं, अल्लाह ने उन अफराद की मोहब्बत को लोगों पर आजिब किया है, मैं उस घर के अफराद में से एक फर्द मुस्लिम, मदीने में घर, उस घर में जो अफराद रहते हैं अल्लाह ने सब पे वाजिब किया है उनसे मोहब्बत, मैं उन अफराद में से एक फर्द हूँ, मेरी मोहब्बत वाजिब है। सगाल ये सुनेगा और इस औरत की मारिफत को सलाम, तो और कहती है आप बनी हाशिम से हैं, आप घर आइए, मैं आपसे एक सवाल पूछूं, ये जो खातून है तौआ जो है, जिन्होंने भी 5 मिनट पहले ये बात कही, जिन्होंने 5 मिनट पहले बात की कि तुम नामहरम हो, तुम्हें मैं नहीं जानती, मेरे घर के बाहर क्यों खड़े हो, एकदम से कहती है आप मेरे घर आए, अब समझी हो क्यों कह रही कि हुसैन कह रहे इस पे मैं एतमाद करता हूँ, वो जानती है हुसैन का सफीर है, इस पे हुसैन एतमाद करते हैं, अब शरीयत बदल गई है सरकार,
अब महरम ना महरम जैसा महरम ना महरम नहीं रहा, अब यहाँ पे मैसम का यहाँ पे मुस्लिम का कोई भी महरम नहीं है, कोई चाहने वाला नहीं है। लेकिन अब इसने कहा कि अब ये हुसैन का भाई है, समझे कि जब आप कहते हैं कि हुसैन के रवज पे एतमाद करता है, यहाँ पे शैतान का कोई गुजर नहीं है, ये अकेला मुस्लिम कितनी सरकार घर में आए, आप मेरे घर में आए, मैं आपका इंतजाम करती हूँ, मैं आपका मान देती हूँ, जहाँ किसी मर्द ने साथ में दिया मैं तो आपके साथ हूँ, इतआम करूंगी, आप पर ख्याल रखूंगी, आप यहाँ रहें जब तक आपका दिल चाहे। एक गुजरा था वो वहाँ रह जाते मुस्लिम, रिवायत ये कहती है कि अच्छा किस हालत में पहुंचे वो कूफा, जो पूरा दिन एक आदमी जो है जिसको हुकूमत के लोग ढूंढ रहे हों, मारा मारा फिर रहा हो गलियों में, न खाया होगा न पिया होगा। वो कहती हूँ जब भी मैं कमरे में जाती हूँ या जिक्र की आवाज़ आती है, तस्बीह की आवाज़ आती है, कुरान की आवाज़ आती है, किस घराने के लोग हैं, मैं आपको बता रहा हूँ ना, नहीं मुकाबला कर सकते, ना थ्योरी में कर सकते हैं, ना उनके अकीदे में कर सकते हैं, ना अमल में कर सकते हैं, हम सिर्फ उनकी इताअत कर सकते हैं, उनकी बात मान सकते हैं जहां तक हमसे हो सकता है। फिर जिस तरह से आपको वाकई पता है, जो घर में मर रहता था वो आया, उसने पूछा दवा कहाँ जा रही हैं आप, कहा कि वो एक काम है, उसको खबर मिली कि जिसको पूरे शहर में ढूंढा जा रहा है वो तो मेरे घर में मौजूद है, उसने जाके मुखबरी की कि भाई जिसको आप ढूंढ रहे हैं सफीर हुसैन वो मेरे घर में मौजूद है। यहाँ से उसने अपनी पुलिस कह रहे लोगों को तैयार किया कि जाओ मुस्लिम को कैद करो और इसको ले गया। जैसे ही घोड़ों के टाकों की आवाज़ हजरत मुस्लिम के कानों में पहुंची है, मुस्लिम ने तोआ से कहा कि तोआ तेरी मेज़बानी का बहुत शुक्रिया, तूने मेरी ज़ात पे एहसान किया, महशर में हुसैन तुम्हारा साथ दे रहा है, इस एहसान को मैं मुस्लिम नहीं भूलूंगा, कि तू सरदार पूरा शहर आपको ढूंढ रहा है, बाहर जाएंगे आपको कत्ल कर देंगे, आप घर में रहेंगे। मुस्लिम कहते हैं तो आप मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करती, कि जहरा की चाहने वाली हो तो उसी घर में घोड़े आ जाएं, देखा तुम सरकार मुस्लिम काश आप करबला में होते, रुखैया को देखते, सकीना को देखते, हेलो को आग लगी, आपको ये बर्दाश्त नहीं हुआ, आपको ये बर्दाश्त न हो कि साहब सैदानी की एक चाहने वाली घर में रहने वाली उसके घर में ना मेरा यहाँ पे खाया मैं सादा रवाना जिस तरह शेर शिकार को निकलता है, मुस्लिम ने तलवार को बेनयाम किया, अब यहाँ दुश्मन की फौज आ रही है। मैं बात करता हूँ, ये मिंबर से शायद अल्फाज होना हो देर ना देता हूँ, लेकिन मेरी मजबूरी है कि लुगत में इसके अलावा कोई लफ्ज मिल जाना मुनासिब हो। दुश्मन की खबासत का ये अंदाजा लगाएं आप कि सामने से कोई वारंट कर रहा हूँ, जो मर्द है जब तुम लड़ने आए हो तो सामने से लड़ो, सामने से कोई हमला नहीं करता, जिस तरह मुस्लिम रुख फेरते ये भाग के चले जाते, पीछे जाके हमला करते। आप खुदा जो जो नहीं गए उनको लेके जाए, कूफा लेके जाए, करबला लेके जाए, अपने मौला की आप ज्यारत करें, मतलब मुस्लिम की आप ज्यारत करें, तो आपको अंदाजा होगा कूफे का शहर आज कैसा है, उस दिन कैसा रहा होगा, तंग गलियां छोटे छोटे उसमें, वहां से बहुत घेर के अबू तालिब के इस बच्चे को मारा है। सामने से कोई वार नहीं करता था, भाई जब मैं किसी से लड़ना चाह रहा हूँ, अब मैंने तलवार निकाली तो सामने आओ मुझसे लड़ो, ताकि तुम भी मारो हम भी मारे हमारे कलेजे को ठंडक मिले, लेकिन मैं तलवार चलाता रहा हूँ तुम भागते रहो, कोई पीछे से नेजा लगाता है, कोई तीर देखता है। जो जो हजरत मुस्लिम की गिरफ्त में आता रहा पासे जहन्नुम होता रहा। एक दफा यहाँ से खत गया, पहुंचा गया कि भाव भागो वापस जाओ धर्म मारा में, उनसे कहो कि और लश्कर भेजें, और फौजी भेजें, और लोग भेजें, और लोग भेजें। उसने कहा इतने ज्यादा नहीं कि एक आदमी है, कितने लोग चाहिए, कि नहीं एक नहीं है मुस्लिम इतने अकीर है, ये अबू तालिब के घर का है, ये भाई अब्बास का है, ये एक फर्ज होता तो इतने लोग काफी थे, और फौज भेजो। हजरत ने कहा था ना, हजरत मुस्लिम ने कहा था कि तहारत और नजासत साथ में हो सकती है,
आपने पढ़ा है किस तरह तारीख में मुस्लिम को गिरफ्तार किया गया, जब देखा कि मुस्लिम से लड़ नहीं सकते ना, तो दुश्मन ने अपने हथियार फेंक दिए, उन्होंने अपनी तलवारें फेंक दी। हजरत मुस्लिम ने कहा तलवार उठाओ लड़ो, तलवार उठाओ लड़ो, कहते मैं निहत्ते पे हाथ नहीं उठा सकता, चलो जो मारा पीटा जख्म कर दिया, कौन जख्मी हो गया, सर जख्मी हो गया, कमर जख्मी हो गई, जब अरेस्ट का वक्त आया था तो दिस ये अंदाज था, उन्होंने तलवार फेंक दी, कहा लड़ो क्यों नहीं लड़ रहे, जब मुझे ललकारा है बोला है तो लड़ो, कहते नहीं लड़ते मैं भी, चलो। ये अंदाज में हजरत मुस्लिम पहुंच, हुजूर मैं आपसे कहूँ कि उसूलों को देखें, अंदाज को देखें, अखलाक को देखें, वो पहले मुस्लिम बता चुके हैं, मैं जिस घर का हूँ इस घर पे होने को तकाजे होते हैं, इस घर में एक वैल्यू है, इस घर की। दारुल अमारा पहुंचे, वो इब्ने नजिश रहमतुल्लाह अलैह के सामने बैठा और हजरत मुस्लिम से मुखातिब हो रहा है और फख्र कर रहे हैं कि तुमने अभी पकड़ लिया, ये कर वो कर लिया, तमाम बातें। उसने कहा कि मुसलमान, हजरत मुस्लिम कहते हैं कि मुसलमानों को मुझे पता है कि तुम मुसलमान हो, मुझे पता है कि तुम मुझे कत्ल कर दोगे, लेकिन मुसलमानों का ये वतीरा है, अंदाज है कि मुझे वसीयत का हक है और तुम उसे पूरा करना। क्या क्या वसीयत? कहते हैं कि बुलाओ तुम, तुम्हें सिफारिश करूँ, वसीयत करूँ, बताया कि कुछ मामला उनको हल कर देना। मेरा भाई मदीना छोड़ चुका है, मेरे भाई वो अपनी बहनों के साथ बेटियों के साथ, मेरे भाई को ये बता दे कि कुफर इस बात के लिए कि कुफर में कुफर उसके लिए पहला तो कि खुदा रहता है आपको लेके कुफर कहा पानी, उसने कहा कि पानी ठंडा है तो तुम्हें नहीं मिलेगा, तो किसी गुलाम को इशारा किया किसको पानी, रिवायत की तुमने कि हजरत मुस्लिम पानी को अपने दहन मुबारक तक लेके जाते हैं तो खून का फ्रिज पानी में आने लगता है, उसने पानी पी लिया। बड़ी शिद्दत है, प्यास हो, जंग हो, शरीयत तो फिर नहीं कहती है, शरीयत तो फिर नहीं कहती कि पी लो जान बचा लो, पी लो जान बचा लो, लेकिन जिस घर की शरीयत पाबंद हो उनका मयार मुस्तफ हो। फिर पानी आया, फिर खून आने लगा, हो गया, फिर रह गया। उसने कहा यकीनन इसके अंदर कोई फलसफा है, यकीनन कोई फलसफा है, लगता है मेरा सरदार भी प्यासा शहीद। मुझसे मांसी वक्त में अगर पानी नहीं पी रहा तो लगता है कि सरदार भी प्यासा शहीद होगा। और मुस्लिम के भाई अब्बास पर भी अंदाज था अजीब, करबला के जो अफराद हैं इनका अंदाज मुख्तलिफ है, आप जमान बदल दें, मकान बदल दें, जगह बदल दें, इनका इनकी सीरत एक ही रहती है। मैंने बताया ना कि जो मुतहर्रिक होता है वो होता है जो बदलता रहता है, ये बदल नहीं सकते। यहाँ मुस्लिम का ही अंदाज, वहाँ अब्बास का ही अंदाज कि चुल्लू में पानी भरा, खाली कर दिया, कभी आता प्यासा है अब्बास जैसे पानी पी। जब ये खबर पहुंची कि दारुल अमारा की छत से मुस्लिम को फेंक दिया गया, रिवायत की तुमने बता रहा हूँ, एक दफा जब वो आया ना कासिद खत से क्या आया, इमाम ने उसकी बात को सुना और कहते कि इमाम एक दफा देखा रावी ने कि काफिले को तर्क करके इमाम और दूर खड़े हो गए और इमाम जारो कतार रोना शुरू हो गया। एक दूरी पे जाके मेरा मौला हुसैन दूर खड़ा होता है और रोना शुरू कर देता है। जब सैयद शुहदा वापस आते हैं तो कहते हैं कि मुस्लिम की बेटी को बुलाओ, मुस्लिम की बेटी को ले गया हूँ। जब मुस्लिम की बेटी को ले गया था तो मौला उसे से कहा, बच्ची सवाल पूछती है कि अम्मू इस तरह से हाथ क्यों फेर रहे हो कि जैसे किसी यतीमा के सर पे।
शहजादी खुश नसीब हो तुम्हारे पास से मरने के बाद इमाम वक्त ने तुम्हारे सर पे हाथ फेरा तुम्हारी उम्र की एक और बच्ची है शाम गरीबा में खैमे जल गए थे खैमों से दूसरे खैमे बांट गए बाबा बाबा के पिया दिए कभी ये सुस्तान में तमाशा Thank you.